भैया अगर तुमसे कोई पूछता है कि भाई कितना कमा लेते हो, तो सबसे पहले तो तुम्हें इस सवाल से घबराना बिल्कुल भी नहीं है। तुम्हें करना क्या है, तुम्हें उससे कहना है कि आरबीआई कहता है कि अपने खाते से जुड़ी जानकारी किसी के साथ साझा न करें, इसमें वित्त जोखिम शामिल है। अब इससे होएगा क्या? देखो अगर आदमी अनपढ़ होएगा तो ये भारी भारी शब्द सुन के वो अपने हिसाब से तुम्हारी नौकरी का अंदाजा लगा देगा। और अगर आदमी पढ़ा लिखा होया तो समझ ही जाएगा कि तुम बेरोजगार हो। घबराना किसी समस्या का समाधान नहीं है, बेशर्म बनो।